गुड मॉर्निंग दोस्तों, सभी मित्रों को सुप्रभात। मैं योगी दिलीप आप लोग का स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल पर। और साथियों कैसे हैं? उम्मीद करता हूं सभी लोग ठीक हैं दोस्तों। तो चलिए देरी ना करते हुए आज का हम ब्लॉग शुरू करते हैं दोस्तों। और आज हमने आप सबके लिए खांसी के लिए बनाया है दोस्तों। खांसी, बलगम वाली खांसी या काली खांसी को कैसे सही कर सकते हैं योग और प्राणायाम के माध्यम से दोस्तों। तो ये खांसी बड़ी खतरनाक है दोस्तों। खांसी जब आने लगती है तो बहुत परेशानी होती है, उसमें हम ना सो सकते हैं ना जग सकते हैं दोस्तों। और ज़्यादातर ध्यान रखिएगा, जब हम सोने जाते हैं रात में तभी खांसी दोस्तों ये शुरू होती है ज़्यादा तेज। ये अपनी स्पीड पकड़ लेती है उसी टाइम। तो आज के वीडियो बनाने का माध्यम मेरा यही है दोस्तों कि जितनी पुरानी से पुरानी खांसी हैं वो हम सही कर सकते हैं योग के द्वारा दोस्तों। तो चलिए आपको कुछ प्राणायाम इसमें हम बताते हैं जिसको करने से हम चाहे जितनी पुरानी खांसी हो उस पर काबू पा सकते हैं और वो खांसी को हम जड़ से ख़त्म भी कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए कुछ प्राणायाम आपको हम करके दिखाते हैं। पहला प्राणायाम दोस्तों इसमें है भस्त्रिका प्राणायाम। भस्त्रिका प्राणायाम ऐसा प्राणायाम है जो कि हमारे फेफड़े को बिल्कुल सही कर देता है दोस्तों। जितना भी कफ बलगम जमा होता है हमारे फेफड़े के अंदर वो सब सही हो जाते हैं साथियों। तो भस्त्रिका प्राणायाम केवल 2 मिनट करने हैं बस। 2 मिनट से लेकर 5 मिनट करिएगा दोस्तों और इसके परिणाम आप लोग देखिएगा। भस्त्रिका प्राणायाम चलिए आपको हम करके दिखाते हैं। आपकी पुरानी से पुरानी खांसी सही हो जाएगी साथियों और आपका फेफड़ा बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। आप एकदम सही रहेंगे दोस्तों। तो आप खांसी को योग प्राणायाम से सही कर सकते हैं गाइस। चलिए हम आपको पहला करके दिखाते हैं दोस्तों। जो भाई बहन पद्मासन में बैठ जाए, नहीं तो सुखासन में बैठ सकते हैं। जो बैठ पाए वो पद्मासन लगा लें, नहीं तो अपना सुखासन में ही बैठ सकते हैं दोस्तों। तो ये हमारा पद्मासन लग गया गाइस। तो बॉडी बिल्कुल सीधे रखेंगे। इसको हम 2 प्रकार से कर सकते हैं। चलिए पहला प्रकार हम आपको बताते हैं। दोनों हाथ को ऊपर करिएगा, अंदर सांस भरिएगा, फिर से ऊपर सांस भरिएगा अंदर और नाक के द्वारा हमें छोड़ना है दोस्तों नीचे लाके। ये भस्त्रिका प्राणायाम है दोस्तों। ऐसे भी कर सकते हैं। दूसरा आपको बता दूं, अंदर सांस भरेंगे, अंदर सांस भर के नाक की तरह हम नाक से हम बाहर को छोड़ेंगे। ठीक है दोस्तों। सांस को ऐसे नहीं मिल पाता तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। हाथ ऊपर ले जाएंगे, अंदर सांस भरेंगे, मुट्ठी बांधेंगे, नीचे छोड़ देंगे सांस। नाक के द्वारा सांस को छोड़ना ध्यान रखिएगा दोस्तों। इसमें मुंह नहीं खोलना है आपको। इससे इसको करने से हमारे फेफड़े जो है बिल्कुल क्लीन हो जाते हैं दोस्तों। फेफड़े में बलगम जो है कफ जमा हो जाता है, इसलिए हमको सांस लेने में दिक्कत होती है, खांसी हमारी ज़्यादा आती है हमको दोस्तों। तो खांसी को हम बिल्कुल सही कर सकते हैं। केवल 2 प्राणायाम करिएगा, तीसरा भी आपको बता देंगे, उसमें भी बहुत लाभ करता है दोस्तों। चलिए फिर से करते हैं। दोनों हाथ ऊपर ले जाएंगे, अंदर सांस भरेंगे,
बहुत ही आसान तरीका दोस्त। इसमें दोस्तों हम जब बस के प्राणायाम कर रहे हैं तो देखिए क्या हमारे फेफड़ों पे इस पे दबाव पड़ता है। सांस जो हम सांस लेते हैं अंदर छोड़ते हैं तो इससे हमारे फेफड़े खुल जाते हैं दोस्तों। तो फेफड़े जब खुल जाएंगे तो सांस लेने में बहुत आसानी होगी। अगर अस्थमा भी होगा किसी को तो अस्थमा भी उनका सही हो जाएगा साथियों। तो अनुलोम विलोम बहुत ही फायदेमंद है दोस्तों। आप इसको 2 मिनट से लेकर 5 मिनट करिएगा। जब आपके धीरे धीरे बढ़ने लगे तो 10 मिनट भी कर सकते हैं दोस्तों आप। चलिए फिर से दोहराते हैं इसको हम। हाथ को ऊपर ले जाएंगे, अंदर सांस लेंगे, भरेंगे सांस को, नाक के द्वारा छोड़ना बाहर में। फिर से करते हैं। ये था हमारा भस्त्रिका प्राणायाम दोस्तों, बहुत ही फायदेमंद। एक तरीका और है भस्त्रिका करने का, वो भी बता देता हूँ आपको मैं। योग मुद्रा में आ जाएंगे, अंदर सांस भरेंगे, बाहर छोड़ देंगे दोस्तों। ऐसे भी भस्त्रिका आप कर सकते हैं दोस्तों, जिसको जैसे सुटेबल पड़े। हमने तीन प्रकार बता दिए, इसको आप 3 प्रकार से आप कर सकते हैं। तो जिसको जैसे सूट करे वो ऐसा कर सकता है दोस्तों। ध्यान रखिएगा, लेकिन जब आप सांस बाहर छोड़ेंगे तो नाक के द्वारा ही छोड़ना है। ध्यान रखिएगा दोस्तों इस चीज का। सांस को फिर से अंदर भरेंगे दोस्तों, ऐसे भी आप कर सकते हैं भस्त्रिका प्राणायाम दोस्तों। ये था भस्त्रिका प्राणायाम का बलगम। फेफड़े हमारे बिल्कुल खुल जाते हैं इससे दोस्तों, फेफड़े हमारे बिल्कुल सही हो जाएंगे। अगर किसी भाई माताओं को बहनों का अस्थमा नहीं सही हो रहा होगा, इसको करेंगे तो अस्थमा भी सही हो जाएगा दोस्तों। चलिए दूसरा प्राणायाम आपको हम बताते हैं इसमें दोस्तों, अनुलोम विलोम। चलिए अनुलोम विलोम करके आपको हम दिखाते हैं। दोस्तों इस आसन को, इस प्राणायाम को करने से पहले आप देखिएगा हम कैसे कर रहे हैं। पहले राइट नोज को ऐसे उंगली से लगाएंगे, अंदर सांस भरेंगे दोस्तों, 30 सेकंड होल्ड करना है। उसके बाद बाएं नाक से सांस को बाहर छोड़ना है दोस्तों। फिर से अंदर भरेंगे सांस को, ऊपर की तरफ खींचेंगे एंड होल्ड करेंगे 30 सेकंड दोस्तों। उसके बाद दूसरी वाली नाक से बाहर की तरफ छोड़ देंगे दोस्तों। बहुत ही आसान है ये करने में। ये प्राणायाम सब लोग कर सकते हैं, कभी भी कर सकते हैं। सुबह नहीं कर पा रहे हैं शाम को कर लीजिए। तो ये आसन बहुत ही फायदेमंद है दोस्तों, अनुलोम विलोम।
और जो बातें किसी को ना समझ में आ जाती हो, माताएं बहनें भाई हो, जिसको भी ना समझ में आते हो, हमारे कमेंट बॉक्स में आप हमको बता दीजिएगा। या किसी टॉपिक पे और वीडियो बनवाना हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं योगी दिलीप आपको वो वीडियो बना के आपको अपलोड कर दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा, जिस बीमारी के लिए भी आपको बनवाना हो दोस्तों। सांस को अंदर भरेंगे, 10 सेकंड होल्ड करेंगे, दूसरी नाक से छोड़ देना है दोस्तों। ध्यान रखना, राइट राइट नोज से अंदर लेना है, सांस को भरना है, 10 सेकंड होल्ड करेंगे और लेफ्ट वाले से नोज से सांस को बाहर छोड़ना है। ध्यान, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा इस चीज से। ऐसा नहीं कि मुंह से आप लोग छोड़े इसको, ठीक है। देखिए फिर से मैं करके दिखा रहा हूं आपको। जो काम करना है नाक से ही काम करना है आपको, मुंह नहीं खोलना है, इसमें ध्यान रखिएगा दोस्तों, ठीक है गाइज। तो ये था हमारा अनुलोम विलोम दोस्तों। अब तीसरा आसन बताएंगे। तो ऐसे 2 ही पर्याप्त हैं आपके लिए। खांसी बलगम सब आपका खत्म कर देगा, खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी दोस्तों। पुरानी जितनी पुरानी खांसी हो सही हो जाएगी इससे। तीसरा प्राणायाम चलो एक और बता देता हूँ, कपालभाति दोस्तों। इससे भी हमें सांस लेने में बहुत आसानी बना देता है कपालभाति करने से दोस्तों। जिसको अस्थमा हो वो भी सही हो जाता है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। इसमें पेट के अंदर स्ट्रोक लगाते हैं दोस्तों, धीरे धीरे स्ट्रोक लगाइएगा, ठीक है दोस्तों। पहले धीरे धीरे कर सकेंगे दोस्तों, उसके बाद जब आपका रिदम बन जाए तो आप तेजी से भी कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा जिसको बहुत ज़्यादा बीपी हो वो ना करे इसको, वो अवॉइड करे इसको करने से। और जिसको सर्जरी वगैरह हुआ हो वो ना करे दोस्तों इसको, कपालभाति। बाकी जो नॉर्मल है वो कर सकते हैं दोस्तों इसको, जिसका नाम है कपालभाति दोस्तों। ये 3 प्राणायाम कर लेंगे तो आपकी खांसी बिल्कुल सही हो जाएगी साथियों। आपको खांसी कितनी भी पुरानी हो, आपकी खांसी वो जड़ से खत्म हो जाएगी, लेकिन कुछ दिन करना पड़ेगा साथियों। तो आप नियम बना लीजिए। पहले तो आपके लिए 2 ही प्राणायाम बहुत काफ़ी है, नहीं तो एक बढ़ा लीजिए कपालभाति।
3 प्राणायाम आप कर लीजिएगा। भस्त्रिका, अनुलोम विलोम, कपालभाति। भस्त्रिका करना है आपको 2 से 5 मिनट दोस्तों। अनुलोम विलोम आपको कर सकते हैं 10 से 15 मिनट, बढ़ा भी सकते हैं। तो उसके बाद कपालभाति भी 10 मिनट आप कर सकते हैं दोस्तों। केवल 10-10 मिनट आप कर लीजिएगा। 20 मिनट आप रोज पर डे करिएगा दोस्तों। आपकी खांसी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी साथियों। चलिए आपको कपालभाति करके फिर से दिखा देते हैं एक बार। ये भस्त्रिका, ये कपालभाति। अब आपको हम भस्त्रिका अनुलोम विलोम करके एक बार फिर और बता देते हैं दोस्तों, ताकि किसी को कोई दिक्कत ना हो। चलिए भस्त्रिका करते हैं दोस्तों। हाथ को ऊपर ले जाएंगे, सांस को अंदर भरेंगे दोस्तों। भस्त्रिका है दोस्तों। ऐसे भी कर सकते हैं, जो ना कर पाए ऐसे सांस अंदर भरिएगा। ऐसे भी कर सकते हैं दोस्तों भस्त्रिका प्राणायाम। अब चलिए अनुलोम विलोम आपको करके दिखा देते हैं एक बार फिर से। बाएं नाक से सांस को अंदर भरेंगे, 20 सेकंड तक होल्ड करेंगे दोस्तों ऐसे। दूसरी नाक से छोड़ देंगे दोस्तों। ये अनुलोम विलोम हो गया, भस्त्रिका हो गया दोस्तों। तो ये 3 प्राणायाम आप कर लीजिएगा डेली दोस्तों। आपका बिल्कुल खांसी सही हो जाएगी दोस्तों, और बिल्कुल आप लोग भी सही हो जाएंगे दोस्तों। बहुत लोग खांसी के लिए परेशान है, खांसी बिल्कुल सही हो जाएगी दोस्तों। तो बस आज का टॉपिक यही था दोस्तों। खांसी के लिए कई लोगों का हमारे पास फ़ोन आया, मैसेज आया कि आप खांसी पे बनाइए सर, खांसी बहुत आ रही है, सब लोग खांसी सही नहीं हो रहे हैं। तो हमने कहा ठीक है, बढ़ा देते हैं। तो ये खांसी के लिए था दोस्तों। आपकी खांसी कितनी पुरानी हो, कितनी भी पुरानी भयानक हो, काली खांसी, सूखी खांसी, सारी खांसियों का निवारण हो जाएगा इसी 3 प्राणायाम से साथियों। अब मैं योगी दिलीप आपसे इजाज़त चाहता हूँ दोस्तों। और अभी भी अगर हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हो तो तुरंत कर लीजिए साथियों। सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, लाइक करिए, कमेंट कर लीजिए दोस्तों। तो मैं योगी दिलीप आप लोगों से इजाज़त चाहता हूँ। अब कल मिलेंगे दोस्तों एक नए ब्लॉग में, नए वीडियो के साथ। चलिए दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।